भिखारी है, दिल्ली में आके गुजरों के पैसों के तलवे चाटता है। साले की लाइन देखो, इसको समय रैना ने, साले ने ताज, समय रैना ने ताज होटल में से 3 दिन के लिए कमरा दिया है और साला भिखारी कहता है मैंने अपने पैसों से लिया है। चोर साले। साले